हेलो दोस्तों, नमस्ते, सत श्री अकाल फ्रॉम द हेल्थी स्वाइन ब्रीडर। दोस्तों, मैं आज आपको ये बताना चाहता हूँ कि आप पिग फार्मिंग मत करो, मत करो, मत करो। इसका क्या कारण है ये मैं आगे बताऊंगा आपको वीडियो में। दोस्तों, जिन्होंने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि सबसे पहले हमारा बढ़िया वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। स्टार्टिंग करने से पहले बहुत सारी चीजें हैं, एंड टू एंड बहुत सारी चीजें हैं, उनका आपको ध्यान रखना है। वो आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा आपको। बहुत आप ये वीडियो शुरू से लेकर स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखें ताकि आपको कोई जानकारी मिस ना हो। दोस्तों, मेरे पास बहुत सारे फोन आते हैं, व्हाट्सएप भी आते हैं। हमारे एक व्हाट्सएप का ग्रुप बना है, वो ज्वाइन कर सकते हो आप। मेरे पास बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, हम कैसे शुरू करें। मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप कभी भी प्रेग्नेंट फीमेल से शुरू मत करो, कभी भी शुरू नहीं करना चाहिए। उसका बहुत सारे कारण है, आपको नहीं पता कि आपके साथ क्या धोखा हो रहा है। कोई भी आपको अगर सलाह दे रहा है कि आप प्रेग्नेंट फीमेल से हमारे से लेकर शुरू कर लो, तो वो आप अपनी सिर्फ प्रेग्नेंट फीमेल बेचने के चक्कर में ऐसा कर रहे हैं। तो इसका कारण ये भी है कि आप सोचोगे कि हम प्रेग्नेंट फीमेल ले आएंगे, एक या 2 महीने बाद वो बच्चे देगी और जल्दी जल्दी हमारा बिजनेस ग्रो हो जाएगा। बट ऐसा नहीं है कि आपको कुछ नहीं पता कि उसने अपने फार्म के ऊपर क्या खिलाया है उसको, अपने जो उसका साढ़ सूर था वो कैसी क्वालिटी का था, कितने बच्चे उसके पहले हुए थे, जब फर्स्ट टाइम है तो कितने देगी। तो फार्मर के साथ बहुत सारा धोखा हो जाता है, हमारे साथ भी हो चुका है। तो उनका क्या होता है कि उनके फार्म के ऊपर आके वो कभी 5 बच्चे देती है, कभी 6 देती है और कभी 8 दे देती है और उसमें से कुछ मरे हुए होते हैं और या फिर बाद में मर जाते हैं। तो मैं कभी सलाह नहीं दूंगा, आप बहुत ही घाटे का सौदा है ये प्रेग्नेंट फीमेल का। आपको मैं सलाह दूंगा, अगर आप करना चाहते हो बढ़िया तरीके से, आपका बजट ठीक ठाक है, तो आप मीडियम जो है, जिसको गिल्ट बोलते हैं, जो कि 40 केजी से ऊपर की है, वो उसको आप खरीदो। और उसका ये भी फायदा है कि आप अगर आप प्रेग्नेंट फीमेल लेते हो तो उसका ये है कि बहुत जल्दी वो बच्चे दे देगी। 1 या 2 महीने में आपको कुछ पता नहीं होगा कैसे उसकी केयर करनी है। बच्चों के पैदा होने के बाद कैसे दांत काटने हैं, नाल कैसे बांधनी है, उसके पूछ वगैरह को कैसे करना है, उनको सर्दियों का मौसम आ रहा है कैसे ध्यान रखना है। बहुत सारी चीजें हैं, एंड टू एंड बहुत सारी चीजें हैं। उसको वैक्सीनेशन का शेड्यूल आपको पता होना चाहिए पहले से। तो इसलिए अगर आप 40 से 45 केजी का खरीदोगे, गिल्ट खरीदोगे, तो उसमें क्या है, आपको कुछ टाइम बाद वो क्रॉस हो जाएगी और फिर वो अपने फार्म के ऊपर बढ़िया क्वालिटी का फीड खिलाओगे उसको, जो सांड है उसको भी बढ़िया से रखोगे, तो बढ़िया क्वालिटी के हिसाब से वो बच्चे भी अच्छे हेल्दी देगी और बच्चे ज्यादा होने के चांसेस भी होते हैं। तो इतने टाइम में आपके पास थोड़ा लंबा टाइम मिल जाता है और इतने टाइम में आपको समझ लग जाएगी कि कहाँ पे कमी थी, क्या करना चाहिए था। जब तक वो आपके पास आकर बच्चे देगी तब तक बहुत कुछ सीख सके, वो एक्सपीरियंस से सीख सके। उसका अगर मेडिकल प्रॉब्लम आती है तब तक आप वो भी फार्मर के हेल्प्स के साथ आप सीख सकते हो। तो काफी कुछ आप सीख जाओगे, यही मेरा सजेशन है। और एक और है कि आप अगर लो बजट है आपका, तो आप छोटे बच्चों से 20 केजी से स्टार्ट कर सकते हो। छोटे बच्चों का भी अच्छा मुनाफा रहता है, वो सस्ते मिल जाते हैं और उनको बढ़िया से आप फीड खिलाकर बढ़िया सा राशन देकर उसको पालो। और अब बात करते हैं कि सबसे पहले करना क्या है आपको स्टार्ट करने से पहले। ऐसा नहीं है कि आप कुछ फार्मर्स के ने बोला कि हाँ स्टार्ट कर दो, ऐसा नहीं है कि सूर पार्लर है कि ऐसे ही हो जाएगा, ऐसा नहीं है दोस्तों। इसके लिए बहुत ही ज्यादा एक्सपर्टीज की जरूरत पड़ती है, आपको ट्रेनिंग लेनी बहुत ही जरूरी है। ट्रेनिंग लोगे तो आपको पता चलेगा कि कहाँ पे कैसी वैक्सीनेशन कैसे लगानी है। मगर ट्रेनिंग नहीं लोगे, मान लो आपके पास मेडिकल प्रॉब्लम आ गई रात को और आपके पास कोई मेडिसिन का पता ही नहीं है कि कहाँ पे किस चीज को कैसे यूज करना है, और सुबह होते होते तक तो बहुत देर हो जाएगी। आप सुबह अगर डॉक्टर को बुलाओगे या किसी और की सलाह लोगे, तो इसलिए ट्रेनिंग का होना बहुत जरूरी है। और अब आपने ट्रेनिंग तो ले ली, ठीक है, इसका डिफरेंट प्रोसेस है तो स्टार्ट करने के लिए। अब आपने ट्रेनिंग ले ली, अब आपको क्या है, आपका जो साइड प्लान है वो तैयार करना है। तो आपको प्लान इस हिसाब से लोकेशन होनी चाहिए आपके फार्म की कि कहाँ पे होना चाहिए, इधर हो वहां पे हो। ये मैटर करता है कि आपका पॉपुलेशन पे और रोड की कनेक्टिविटी की। आपकी पॉपुलेशन है थोड़ा दूर हो पॉपुलेशन से, ताकि उसमें स्मेल वगैरह की दिक्कत ना आए, ताकि दूसरे लोगों को परेशानी ना हो और ऑब्जेक्शन लगा सके वो। और एरिया थोड़ा खुला हो, ऐसा नहीं छोटा सा एरिया उसमें स्मेल आती रहेगी, फिर आपको मजा नहीं आएगा उसमें करने में। खुला एरिया होगा तो आपको बदबू की प्रॉब्लम नहीं आएगी। मेरा वीडियो है, मेरा फार्म देख सकते हो कितना खुला एरिया में है। अब आपने साइड की प्लानिंग कर ली, आपके पास बजट, दिमाग में बजट की होना बहुत जरूरी है। जैसे मैंने बताया कि किस हिसाब से आप स्टार्टिंग करो।
आपको बजट जब आप डिसाइड करोगे, उसमें ये नहीं है कि आपने सोच लिया कि इतना बिल्डिंग में लग जाएगा, इतने के हम जानवर ले आएंगे और हो जाएगा, ऐसा नहीं है। आपको इसके साथ फीड का खर्चा भी जोड़ना है। फीड बहुत सारे फार्मर्स की क्यूरी होती है कि हमने 2 लाख से 10 लाख से 5 लाख से स्टार्ट कर लें, बट वो भूल जाते हैं कि ये फीड भी उतना ही कॉस्टली खाते हैं। तो फीड का खर्चा आपको लेके चलना चाहिए। अगर आपके पास बजट पहले से हमने बिल्डिंग पे लगा दिया, एनिमल पे लगा दिया और फीड का बजट तो हमने रखा ही नहीं, तो आप कैसे उसको पालोगे, कैसे उसको अच्छा राशन दे पाओगे, और फिर आपको बाद में आप बोलोगे कि ये तो ग्रोथ ही नहीं हो रही, तो कहाँ से होगी ग्रोथ वो। तो फीड का खर्चा है। मान लीजिए मेरे पास फार्मर्स के रोज फोन आते हैं और पूछते हैं कि इसके लिए हम क्या करें, तो उनको पिग फार्मिंग स्टार्ट करने से पहले पिग फार्मिंग का पी भी नहीं पता होता, इसलिए ट्रेनिंग बहुत जरूरी है। बहुत सारे लोगों के साथ धोखा हो जाता है। मैं ये वीडियो फार्मर्स की सिर्फ हेल्प के लिए बना रहा हूं, ताकि वो अवेयर रहें, जो हमने गलतियां की हैं वो ना करें। तो नए फार्मर्स क्या वो गलत इन्फॉर्मेशन का शिकार हो जाते हैं और सोचते हैं कि बहुत बढ़िया मुनाफा होगा, वीडियो देख लिया हमने, थ्योरी देख ली, इन्होंने ये बोल दिया। ऐसा नहीं है। बहुत दुख लगता है जब किसी के साथ ऐसा गलत इन्फॉर्मेशन का शिकार होते हैं। मैं नहीं चाहता कि किसी के साथ भी ऐसा हो। आप आपने ट्रेडिंग भी ले ली, प्रोजेक्ट की साइट भी डिसाइड कर लिया, अपने बजट भी डिसाइड कर लिया। नेक्स्ट है कि फिर भी अगर आपके पास ट्रेनिंग है, सब कुछ है, आप फार्मर जो नजदीकी फार्मर उनके साथ कांटेक्ट जरूर करो। आप कम से कम 5-7 फार्मर्स के फार्म के ऊपर विजिट जरूर करो। इसका फायदा ये है कि आपको अगर 5-7 फार्मर्स के ऊपर जाओगे, वहां पे फार्म देखोगे, उनका पता चलेगा किसके फार्म पे क्या अच्छा है, किसके फार्म पे क्या बुरा है, किसके एनिमल हेल्दी है, कौन क्या खिलाता है, कैसे मैनेज कर रहा है। बहुत कुछ देखने को मिलेगा। उसकी बिल्डिंग का डिजाइन कैसा है, अगर किसी में कोई कमी है, किसी ने पैरिंग कैरेट कैसे लगाए हैं, किसी ने निप्पल कैसे लगाए हैं, बहुत सारी जानकारी है वो आपको डिफरेंट फार्म के ऊपर जाकर मिलेगी। आप जब फार्म के ऊपर विजिट करोगे, आपके साथ कॉपी पेन लेकर जरूर चलो। आप लिस्ट बनाते चलो कहाँ पे क्या गलत है, क्या सही है, और आप साथ में उसकी इक्विपमेंट की लिस्ट जरूर बनाओ। मैंने एक इक्विपमेंट का वीडियो बनाया है कि क्या क्या आपको जरूरत है, वो देख ले। और लिस्ट बनाने के बाद कहाँ पे क्या इक्विपमेंट पे कितना खर्चा आने वाला वो आपको पता चल जाएगा और बजट में भी आपको आसानी होगी। आगे आप मार्केट सर्वे जरूर करो कि आप जो फार्मर्स के ऊपर विजिट कर रहे हैं उनका कॉन्टेक्ट नंबर लो। अगर आपको मार्केट में कोई दिक्कत आएगी वो आपकी हेल्प कर सके, और मार्केट का सर्वे करके कौन से डीलर मिल सकते हैं आपको, आगे मार्केटिंग में जरूरत पड़ने पे आपको दिक्कत ना आए, मार्केट आसानी से हो सके। आपको फीड मैनेजमेंट का पता होना बहुत जरूरी है, क्योंकि फीड का ही ज्यादा एक्सपेंस होता है। इसमें अगर फीड पे आप डालते जाओगे बिना बात के, पता ही नहीं आपको क्या डालना है, फीड में कितनी ग्रोथ हो रही है, तो इसके लिए मैंने एक वीडियो बनाया है फीड के लिए, आप वो भी देख सकते हो। और फीड मैनेजमेंट से ही आपको प्रॉफिट डिसाइड होता है। अगर फीड कम खर्चा होगा फीड पे और खाएंगे भी अच्छा और प्रोटीन भी अच्छा मात्रा की होगी, न्यूट्रिशन वैल्यू अच्छी होगी, तो वो सारा होने चाहिए। फीड मैनेजमेंट करना आना चाहना बहुत जरूरी है। फार्मर्स के फार्म के ऊपर विजिट करने के एक भी और भी फायदा है कि पता चल गया कौन सा जानवर हेल्दी थे, कौन से जानवर अच्छे दिख रहे थे, और उसी फार्म से आप लो जिस फार्म से आपको लग रहा है कि यहाँ पे जानवर अच्छे हेल्दी दिख रहे हैं, बढ़िया दिख रहे हैं। आप नजदीक के चक्कर में मत पड़ना कि ये नजदीक पड़ रहा है यहीं से उठा ले हम जानवर, तो वहां पे गलती मत करना। उसकी वैक्सीनेशन प्रॉपर हुई है या नहीं है, उसका रिकॉर्ड देखकर तभी उसको खरीदें, और उसकी गारंटी जरूर लें कि अगर यहाँ पे प्रॉब्लम हुई तो हम आपको ही पकड़ेंगे। तो दोस्तों ये थी कुछ इनिशियल खास बातें। वीडियो तो बहुत बड़ा चला जाएगा अगर मैं बातें करता रहूंगा। अगर आपको कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मेरे व्हाट्सएप ग्रुप है वो ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन में कमेंट में दिया गया है, और मेरी और बड़ी इन्फॉर्मेशन वीडियो है वो आप देख सकते हो। थैंक यू। मिलते हैं एक डिफरेंट इन्फॉर्मेशन के साथ नई वीडियो में आगे नेक्स्ट में। प्लीज मेरी और भी अच्छी वीडियोस है वो भी आप देखो, लाइक शेयर कमेंट जितना हो सके भाइयों के साथ शेयर करो।